अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम लोग बनाने जा रहे हैं जी चिकन निहारी। अच्छा जी, हमारे पास 5 kg जो है वो चिकन है। हमारे पास हड्डी वाला आप बोनलेस भी ले सकते हैं। ये हमने 1 kg घी चूल्हे पे गर्म होने के लिए रख दिया था। घी हमारा गर्म हो चुका है। ये हमारे पास प्याज है जी 1 kg। ये हमने छोटे पीसेस में काट कर लिया। ये हम घी में ऐड कर देंगे और जो है इसे जो हम करेंगे गोल्डन ब्राउन। ये जी हमारा गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अभी जो है हम ये हमारे पास कुछ स्पाइस है। नमक हमारे पास 4 चम्मच है और चिली फ्लेक्स हमारे पास वो है 3 चम्मच। 1 चम्मच हल्दी है। 2 चम्मच जो है वो धनिया पाउडर है कुटा हुआ। और जो है 1 चम्मच हमारे पास है जी निहारी मसाला। ये हम लोग इस पे जो है स्पाइसेस ऐड करेंगे, लेकिन अभी नहीं करेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन करने के बाद अच्छा जी, ये हम जो है चिकन अब ऐड कर देंगे प्याज में, क्योंकि हमारा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। चिकन ऐड कर देंगे। हम लोगों ने जो है वो बोन वाला लिया है चिकन। आप बोनलेस भी ले सकते हैं। आप पे डिपेंड करता है ये आप किस तरह का खाना चाह रहे हैं। अच्छा जी, ये 5 मिनट हमने इसको भुना है। अब इसके अंदर हम अदरक लहसुन की पेस्ट ऐड कर रहे हैं। पेस्ट ऐड करने के बाद भी जो है इसे 5-6 मिनट जो है वो भुनेंगे। अदरक लहसुन जो होता है वो जो इसकी स्मेल करता है, जो हंडिया की ना, हंडिया में से जो स्मेल आती है वो खत्म करता है अदरक लहसुन। और वैसे भी इसके बहुत बेनिफिट्स हैं। अच्छा जी, अब हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं टमाटर और हरी मिर्चें। ये 3-4 टमाटर थे और 50 ग्राम के करीब हरी मिर्चें थी। इन्हें ग्राइंड कर लिए ऐड कर देंगे। इन्हें अच्छी तरह मिक्स करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन को प्रेस करें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। अच्छा जी, हमने भुना है। अब इसमें हम स्पाइसेस ऐड कर रहे हैं एक एक करके। और कमेंट में हमें ज़रूर बताया करें कि आप हमारी रेसिपी ट्राई करते हैं कि नहीं, और अगर करते हैं तो कैसी बनती है आपकी रेसिपी। रेसिपी फॉलो किया करें और एज इट इज़ बनेगी जैसे आपको नज़र आ रही है। अच्छा जी, ये स्पाइसेस हम लोगों ने जो है वो इसमें कर दिए हैं ऐड। अब इन्हें अच्छे तरीके से भुनेंगे, क्योंकि मैं कहता रहता हूँ कि जी बुनाई जो है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है। बिल्कुल सिंपल इजी जो है वो रेसिपी है। कोई इतनी मुश्किल नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है इसमें। सिंपल सी रेसिपी है। आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। अच्छा जी, हमने बुनाई कर ली है। अब जो है वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे जी दही। ये 1 kg हमारे पास दही है। ये हम लोग इसके अंदर ऐड कर देंगे और इसकी भी बुनाई करेंगे ताकि जो है वो ग्रेवी बन जाए हमारी। और ग्रेवी बनेगी तो उसके बाद हम आपको दिखाएंगे। इसमें फिर पानी भी ऐड करेंगे हम। अच्छे तरीके से जी बुनाई करनी है इसकी आपने। बुनाई पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है। अच्छा जी, ये बुनाई के बाद हम लोग अब डाल रहे हैं इसके अंदर 1.5 चम्मच काली मिर्च का पाउडर और 1.5 चम्मच गरम मसाले का पाउडर। ये हम इसमें शामिल कर देंगे। इसको मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से। आप हमें कमेंट में बताया करें कि आप हमारी वीडियो किस शहर से देख रहे हैं। अच्छा जी, अब हम लोग जो है वो इसके अंदर ऐड करने जा रहे हैं जी पानी। ये हमारे पास 2 लीटर पानी है। ये हमने गर्म करके ऐड करना है, ठंडा पानी ऐड नहीं करना। पानी को गर्म ऐड करना है इसके अंदर। और इसको जो है वो बॉयल आने तक हम वेट करेंगे। फिर इसमें हम आटा डालेंगे।
ये देखें जी, हमारा बॉयल हल्का हल्का आ रहा है। अब ये हमारे पास आटा है हाफ के जी के करीब, इसे हम जो है वो भून लेंगे। आटे को अलहदा से भूनना है, वो फिर कच्चा कच्चा टेस्ट आता है नहीं तो निहारी में से। तो ये आटे को जो है वो अच्छे तरीके से भून लेना है। ये एक सीक्रेट ट्रिक है जो मैं आपको बता रहा हूँ, हर कोई नहीं बता रहा। वो लोग कहते हैं जी आटा ऐड कर दें ऐसे, तो वो फिर हंडिया में से स्मेल आती है। अच्छा जी, हमारी जो है चिकन में बॉयल आ गया था, और ये जो आटा हमने भूना था इसके अंदर हमने पानी डाल के इसकी गुठलियाँ ख़त्म कर ली हैं। नहीं तो वो निहारी में गुठलियाँ गुठलियाँ आती हैं आटे की, वो मुंह में आती हैं, वो फिर टेस्ट ख़राब करती हैं। ये अब हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे जी, और पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। ये देखें जी, माशाल्लाह हमारी हांडी की लुक देखें कितनी प्यारी आई है। माशाल्लाह जी, बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है और बहुत अच्छा जो टेस्ट भी इसका होगा। इंशाल्लाह आप ट्राई ज़रूर करें। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। कैसी लगी आपको वीडियो, कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। अब इसे डिश आउट करें और सर्व करें। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जी अल्लाह हाफिज़।